स्किन वॉकर सीरीज पार्ट 5। सो ये वीडियो 2006 का है जिसमें 4 लोगों का ग्रुप एक फॉरेस्ट में एडवेंचर के लिए गए होते हैं एंड वहां उनका इनकाउंटर एक लिटरली स्किन वॉकर से होता है। भाई उन्होंने वो चीज रिकॉर्ड भी करी। वीडियो देखो आप। Insomma, ti a si sente giù, fa rato che sente giù. Questi coglioni che sì, tia. तो आपको क्या लगता है ये वीडियो देखकर, क्या सच में वो स्किन वॉकर था या जस्ट कोई और था? कमेंट्स में जरूर बताना।